वाह, ये देखें आज मोटू लगता है बहुत खुश है। आते हुए ही इसने छलांग मारा। ये देखो, लेकिन ये अपनी हरकतों से बाज नहीं आता है। ये तो गाड़ी भी एक खड़ा हुआ है इधर तो स्विमिंग पूल के अंदर। ये देखो, आज तो सुबह सुबह स्विमिंग कर रहा है मोटू। ये मुझे लग रहा है कि ये गाड़ी वगैरह है किसी ने तबाह किया हुआ है, इसीलिए तो सुबह सुबह ये खुश नज़र आ रहा है। ये देखो, ओ खाना ख़राब कौवा, दरख्त को भी तोड़ेगा, दीवार को भी तोड़ेगा, किस किस को तोड़ेगा। सुबह सुबह गाड़ी को भी फोड़ दिया है तुमने। ये देखो, आज लगता है ये जो रोना है इनका शामत आया हुआ है। वो इसको भाई कुछ ना कहना, ये तो सुबह सुबह का वॉक कर रहा है। वो इसको भी मार डाला है। ये कहाँ जा रहा है भाग भाग के, ये सारा घास भी ख़राब कर रहा है। ये तो नया घास ऑस्ट्रेलिया का घास लगाया था। ये देखो, लगता है ये स्लाइड के पास जा रहा है। ये क्या कर रहा है रे बाबा, आज कहाँ जाने का इरादा है। ये मोटू का निकर देखो, आज तो थोड़ा सा बड़ा सा निकर पहना हुआ है। ये ना पहले पहले जिम जाया करता था, तो उन्होंने इनको छितर छूतर मार के इस मोटू को बाहर निकाल दिया, क्योंकि ये जब भी जिम जाता था ऐसे छलांगे मार मार के जाता था। तो उनका सारा सामान तोड़ फोड़ दिया, तो उन्होंने इसको बाहर निकाल दिया। उसे वो कहते, दफ़ा हो जो मोटू इधर से, तुमने हमारा बेड़ा गर्क कर दिया है जिम के सामान का। इसलिए इसको उधर से भी निकाला गया। ये देखो, अभी ये दरअसल ना सुबह सुबह वॉक कर रहा है ये, और उसने सबको बताया हुआ है कि जब मैं वॉक करूँगा तो रोड पे कोई नज़र ना आए। ये देखो, ये भी ये शरीफ बंदा है। ये देखो, ये इलाका खाना ख़राब का बच्चा क्यों इनके पीछे पड़ा हुआ है, लगता है ये इसको भी मारेगा। ओए, इसको भी मार डाला है रे बाबा। ए भागो भागो भागो। ओए, इसको भी जीप वाले को, ये जीप वाला तो सुबह सुबह नाश्ता लेने के लिए जा रहा था रे बाबा। ले भी, ये भी इसके आगे आ गया। पागल का बच्चा, तुम पीछे भाग जाओ, तुम भी इसके आगे आ गया। ये देखो, ये तो पता नहीं सजदा रेज हो गया, लगता है बच गया है। और ये सजदा दे रहा है कि या अल्लाह तुम्हारा लाख लाख शुक्र है कि मैं बच गया हूँ इस मोटू के बच्चे से। ये है एक गंदा बच्चा ये मोटू।